राजा को रानी से प्यार हो गया पहली नजर में। यार समीर, काफी देर से ये सोच रहा हूँ। क्या? तेरे को गिटार बजाना आता है, पेंटिंग करनी आती है, गाना गाना आता है, काफी मल्टी टैलेंटेड आदमी है तू। पता है क्यों? क्योंकि मैं हूँ, तू नहीं। अच्छा चिपकाया। मजे ले रहा है तू। लेकिन तुझमें ही बहुत अच्छा टैलेंट है। वो क्या? वो ये कि तू झूठ बोलकर बेवकूफ अच्छा बनाता है। I don't believe you. ए सुनना भाई, मेरी भी एक पेंटिंग बनाना। माइंड मत करना, लेकिन मैं सिर्फ खूबसूरत लोगों की पेंटिंग बनाता हूँ। ओके। एक बात बोलूं? बोल बोल बोल, आज मैं बहुत अच्छे मूड में हूँ। 10 बात बोल बोल। तू जितना भोला दिखता है ना, उतना है नहीं। वो भला क्यों? रात को कैसे तूने 2 घंटे में रानी को पटा लिया? जली ना। तू जितना उसके करीब जाता है ना, मेरा मन करता उतना और करीब आ उसके। जली ना, तेरी भी जली ना। तेरा प्रॉब्लम क्या है? मेरा प्रॉब्लम यह है कि मैं दोस्तों की गर्लफ्रेंड को पटाना चाहता हूँ, उनके करीब जाना चाहता हूँ, मुझे बड़ी खुशी मिलती है। ओके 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 ओके, सीरियस सीरियस ना, समथिंग वेरी सीरियस। देख, जब मेरी शादी होगी ना, मैं चाहता हूँ कि मेरी और मेरी बीवी की पेंटिंग तू बनाए। यू नो, वो मेरे पट पे बैठी हुई है और मैं उसके पास लेटा हुआ हूँ, वो ब्लैक एंड व्हाइट में, मैं कलर्ड में, सब जगह फूल ही फूल। बनाऊंगा। किसके साथ शादी कर रहा है? बिजली के साथ? नहीं, मैं रानी के साथ। जली ना, जली ना। देख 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 देख, गुस्से में तेरे खुद का नुकसान हुआ ना। अगर कसम नहीं खाई होती तो इस ट्यूब की तरह इसको पिचका देता। हैप्पी न्यू ईयर दुगल अंकल। समीर का है? ब्रश ब्रश ब्रश, फटाफट एमएफ हुसैन का चेला बन जा, पीपी हुसैन। जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में। सनी? कौन? रानी, तुम पेंटिंग भी बना लेते हो? ये तो बस यूं ही। और वो भी मेरी? How sweet. बस दिल के अरमां आंसू में बह गए। सनी, तुम तो बिल्कुल ही छुपे रुस्तम ने। अरे क्या रुस्तम, बस यूं ही, कभी पेंटिंग, कभी गिटार, कभी गाना, बस ही। इसलिए लोग तुम्हें इतना मल्टी टैलेंटेड कहते हैं। वैसे समीर भी बहुत मल्टी टैलेंटेड है। कल रात की न्यू ईयर पार्टी में तुम इसको देखना चाहिए था। क्या डांस किया, क्या गाना गाया, he completely rocked the party. Oh, he rocked? Yeah. अरे मैं तो उसे क्लासिकल सिखा रहा हूँ, वो रॉक कर रहा है। अरे समीर, गुड गुड। एनीवे, तुम दोनों के लिए फ्रेश ऑरेंज जूस लेकर आई हूँ। वो कहाँ है? वो इस वक्त लैटरिन में है, थोड़ा वक्त लगेगा, आप रुक जाइए। नहीं नहीं, इट्स ओके, उसको पिला देना और तुम भी पी लेना। एंड हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू ईयर। रानी आई थी? आई थी। अब तू ये कहेगा कि तेरे अब्बा ने भी कभी पेंटिंग की है क्या? और मैं ये कहूंगा कि मेरे पापा तो इंदौर के बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। फिर तू ये कहेगा कुत्ते झूठे कहीं के। वो तो तू है ही। और ये जो तेरा ख्वाब है कि रानी तुझसे प्यार करे, वो ख्वाब ख्वाब ही रह जाएगा। ख्वाब ख्वाब नहीं रहेगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि तेरी कमजोरी क्या है। अच्छा, क्या है मेरी कमजोरी? यही कि तू रानी से कह ही नहीं सकता कि तू उससे प्यार करता है। तो सुन, आज मैं अपनी दादी की कसम खा के कहता हूं कि पूरी दुनिया के सामने मैं अपने प्यार का इजहार रानी से करूंगा। और मैं भी अपने इंदौर के बाप की कसम खा के बोलता हूं कि रानी को दुल्हन बना के मैं इस घर में लेके आऊंगा। अगर मेरा प्यार सच्चा है तो मेरी शादी रानी से होगी। और अगर मेरा इरादा पक्का है तो उसका हाथ पकड़ के मैं ही लाऊंगा। मेरे लिए रानी के सनी भैया? भैया नहीं, सैया। रानी, ये सैया बहुत बड़ा सिंगर और पेंटर है। आज मैं तेरे सामने इसकी पोल खोलता हूं। सनी, कम ऑन जानू, लेट्स गो। रानी इतने प्यार से जूस लाई थी, तेरे लिए मैं ही पी ले। रुक, किसके लिए लाई थी? तेरे लिए। तो फिर मैं पीऊंगा। अरे आधा तो बांट। मैं रानी की कोई चीज नहीं बांट सकता। जा, भगवान करे ये तुझे कड़वा लगे। रानी की हर चीज मुझे मीठी लगती है। अरे डकार तो मार। सनी, सनी।
तस्वीर बनाऊंगा, गाना गाऊंगा और सनी को एक्सपोज कर दूंगा। ये कौन सी नई बीमारी है? एक दुग्गल साहब बर्दाश्त करना मुश्किल है। 1, 3, 5 बर्दाश्त के बाहर है। Sorry. It's okay. No problem. No problem. I'm happy. I'm happy. Maar ke kaha jata hai rock. Rani, sorry. तू यहीं लेट, मैं इनको लेटा के आता हूं। आ ईगल, आ तुझे बनाता हूं सीगल। बड्डे मार इस मच्छर को। अबे साले, तूने बहुत बड़ी गलती की है जो ईगल गैंग से पंगा लिया है। एक सनी बर्दाश्त नहीं होता और आ गए छे, छों के छक्के छोड़ाता मैं। आ इधर आ।
मुझे देख के भोंकता ना तू हमेशा, अब भोंक भोंक, अब अगली बार भोंको ना तुझे यहां से गायब कर दूंगा, समझा? अपने अपने बच्चों और अपने कुत्तों को संभाल कर रखो, इस बार छोड़ रहा हूं, अगली बार फेंक दूंगा तुझे।